السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة زلالة وكل زلالة في النار تمام تر تعریف حمد ثنا صرف اور صرف خالق کائنات کے لیے لائق اور زیبا ہے جو ایک و تنہا ساری کائنات کا بنانے والا اس کی حفاظت کرنے والا اور ہر مخلوق کی ضرورت کا پورا کرنے والا ہے درود و سلام ہو انبیاء اکرام پر جنہیں انسان اور جنات کی رشد و ہدایت کے لیے انہیں اللہ رب العزت کا تعارف کرانے کے لیے ان کو وحدانیت کے اوپر جمع دینے کے لیے مبعوث فرمایا گیا اور آخرت کی خبر دینے کے لیے کہ اصل جو زندگی ہے وہ مرنے کے بعد کی زندگی ہے اور ہم اس دنیا میں ایک با مقصد آئے ہیں، بے مقصد نہیں بھیجا گیا، ہمیں ایک مقصد کو پورا کرنے کے لیے اس دنیا کے اندر بھیجا گیا ہے۔ اس اہم خبر کو دینے کے لیے سارے انبیاء نے اپنی پوری جد و جہد اور کوشش کر کے دنیا کے کونے کونے تک اس پیغام کو پہنچا دیا، خصوصاً نبی مکرم رحمت للعالمین امام الانبیاء محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ اس مختصر سے درود و سلام کے بعد معزز سامعین اکرام، آج ہماری کلاس رہے گی رمضان کے، ہماری تزکیہ نفس رمضان کے تعلق سے، کیونکہ ہماری مسلسل جو کلاس چل رہی ہے وہ تزکیہ نفس کی ہے۔ اب ہمارے سامنے جو ہے رمضان المبارک کا عظیم الشان مہینہ، جو اپنی پوری رحمتوں اور برکتوں اور فوائد اور برکات کے ساتھ ہمارے اوپر سایہ فگن ہے۔ اللہ رب العزت کا بے انتہا احسان ہے کہ اللہ رب العزت نے ہمیں یہ زندگی بخشی، ایسی عظیم، ایسی بڑی بیماری کے آ جانے کے بعد بھی اللہ رب العزت نے ہمیں موت نہیں دیا اور ہمیں زندہ رکھا۔ ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہمیں زندگی دے کہ ہم رمضان المبارک تک پہنچ جائیں۔ یہ جو چند وقت بچے ہوئے ہیں، یہ چند جو دن بچے ہوئے ہیں، اے اللہ ہمیں اس میں زندگی دے دے کہ ہم رمضان میں پہنچ جائیں اور اس بابرکت مہینے میں پہنچ کر کے جس مہینے میں تیری رحمت ہر لمحہ، ہر آن، ہر منٹ اور ہر سیکنڈ تیری رحمتیں برستی ہیں، اس رحمتوں کو ہم پالیں۔ معزز سامعین، رمضان المبارک کی جو فوائد اور برکات ہیں، جو فضیلتیں ہیں، وہ سب ہم جانتے ہیں کہ سرکش شیاطین قید کر لیے جاتے ہیں، رحمت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، جہنم کے بند کر دیے جاتے ہیں۔ ایک نیکی روزے دار اگر کرتا ہے تو اس کو 70,700 نیکی اور 70 نیکی کے اوپر ملتی ہے، اور بے شمار اس کے فائدے کہ ہر رات اللہ رب العزت اور ہر روزہ افطار کے وقت لوگوں کو جہنم سے آزاد کرتا ہے، بے شمار اس کے فائدے۔ ایک طرف رمضان المبارک اپنی پوری رحمتوں اور برکتوں کے ساتھ ہے، اگر ہم نے اس کی قدر کی تو، اور اگر قدر نہ کی تو تباہی اور بربادی کے ساتھ بھی رمضان المبارک ہے، جس کی دلیل میں نے آپ کو پچھلے ہفتے بھی دیا تھا۔ اور ایک سوال بھی آیا تھا، اس سوال کا میں جواب پہلے دے دوں کہ اسلام کی بنیاد ایک حدیث میں بتائی گئی تین ہے، جبکہ اصل اسلام کی جو بنیاد ہے وہ پانچ ہے، بنی الاسلام علی خمسن، پانچ اس کی بنیاد ہے۔ اور پانچ بنیاد کیا ہے؟ شہادت، نماز، روزہ، زکوٰۃ اور حج۔ یہاں پر تین بنیاد کیوں بیان کی گئی؟ مسند ابی یعلیٰ کی جو حدیث میں نے بتایا تھا، جلد نمبر 4، حدیث نمبر 2349، حدیث اس طرح ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسلام کی تین بنیاد ہے، جس نے اس میں سے کسی ایک کو بھی
उसका इनकार करते हुए छोड़ दिया, वो कत्ल कर उसे कत्ल कर दिया जाए। और ये जो बुनियाद है वो तीन किस हिसाब से है, इसमें सबसे पहले शहादत है, दूसरा रोजा है और तीसरा, पहला शहादत है, दूसरा नमाज है और तीसरा रोजा है। क्योंकि ये ऐसी बुनियाद है जो हर किसी के लिए फर्ज है, और जकात और हज उसके लिए फर्ज है जो उसकी इस्तेआत रखता है, यानी जिसके पास पैसे हैं वो जकात देगा, जिसके पास जाते राह है वो हज करने जाएगा। लेकिन ये तीन चीज ऐसी है कि हर किसी के ऊपर इसका इतलाक है, इसका फर्ज है। और ऐसे शख्स को जो इनकार कर देता है जुबान से या अमल से, उसके लिए कत्ल का हुक्म है। ये रोजे इतने अजीम है कि इसकी कोई कजा नहीं। बुखारी शरीफ की वो हदीस 1935 के अंदर ये बताया गया, रमजान की अगर किसी ने कदर नहीं की तो रमजान उसको किस तरीके से तबाह और बर्बाद कर देगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, आप मेंबर पे तशरीफ ले गए और पहले जीने पे कदम रखा, पहले स्टेप पे, और कहा आमीन, दूसरे पे स्टेप पे कदम रखा और कहा आमीन, तीसरे स्टेप पे कदम रखा और कहा आमीन। सहाबा ने दरियाफ्त किया, ए अल्लाह के रसूल, आप मेंबर पर चढ़े और आपने आमीन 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 कहा, इसका इसकी क्या वजह है? मतलब साहब पूछना चाहते थे क्या वजह है, क्या दीन के अंदर ये चीज को हमें शुरू करना है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिब्राइल अलैहिस्सलाम मेरे पास आए और उन्होंने कहा, आप बताएं कि जिब्राइल अलैहिस्सलाम अपनी मर्जी से आते हैं कि रब की मर्जी से आते हैं? अल्लाह की मर्जी से आते हैं। तो जिब्राइल अलैहिस्सलाम मेरे पास आए और कहा कि जिस शख्स के की जिंदगी में रमजानुल मुबारक का महीना आया और वो उसमें अपनी बख्शिश ना करवा सका तो वो आग में दाखिल हुआ और अल्लाह ताला उसे अपनी रहमतों से दूर कर दे। जो भाई अगर रमजानुल मुबारक के महीने की कदर ना की तो हम आग में भी चले जाएंगे, और अगर कदर की तो जन्नत वाजिब हो जाएगी, और जन्नत अगर बाजी हुई तो बची हुई जिंदगी के अंदर उसके असरात नजर आएंगे, हमें खुद भी और लोग भी देख करके बोलेंगे कि हाँ इसकी रमजान कबूल हो गई, क्योंकि उस दिन से उसका ग्राफ, उसका अमल, उसका जहद तकवा, उस सारी चीज के अंदर बदलाव आ जाएगा। क्योंकि एक जन्नती शख्स अगर दुनिया के अंदर जीता है तो उसकी जन्नती होने की गवाही उसकी हर चीज देती है, उसकी जुबान, उसका लिबास, उसका चलना, उसका बैठना, उसकी बात, हर चीज, उसका अमल उसकी गवाही देता है। तो अगर हमने रमजानुल मुबारक की कदर की तो पूरी जिंदगी के अंदर चेंज आ जाएगा, और अगर रमजानुल मुबारक की कदर नहीं किए तो यहां फरमाया कि वो आग में दाखिल हो और अल्लाह ताला उसे रहमत से दूर कर दे। और अल्लाह की रहमत से दूर होना यानी दुनिया और आखिरत की तबाही और बर्बादी, दुनिया में सुकून और चैन का निकल जाना, दुनिया में परेशानी और मुसीबतों का आना। और फिर जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने कहा कि आप आमीन कहिए, तो मैंने आमीन कहा। किसने आमीन कहा? रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। क्या नबी मुकर्रम अपने तरफ से कुछ कहते हैं? अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाता है आपके ताल्लुक से कि मेरा नबी अपने तरफ से कुछ नहीं कहते, वो वही कहते हैं जो वही है, वही इलाही होती है। यह हसन और सही हदीस है, सही और तरगीब, अल्लामा अलबानी ने इसको अपने सही और तरगीब में नकल किया है, 997 नंबर की हदीस, और इब्ने खुसैमा 1888, और इब्ने हब्बान ने भी इसको रिवायत किया है 2378 नंबर में। पता ये चला कि अगर हमने इसकी कदर नहीं किए तो हम तबाह और बर्बाद हो जाएंगे। अब कदर कैसे की जाती है उसका एक पॉइंट मैंने पिछले हफ्ते आपको बताया था, आज दूसरे पॉइंट पर बात करूंगा। पिछले हफ्ते जो था वो ये था कि कदर ना करना मतलब क्या होता है, कि इस अजीम शान महीने को हम ज्यादातर सोने में गुजार दें, घर की सफाई में गुजार दें, शॉपिंग करने में, कपड़े वगैरह खरीदने में हम उसको गुजार दें, या पकवान बनाने में,
सहरी और अफ्तार अच्छे से अच्छा बनाने में हम उसको गुजार दें। और अभी ये भी चल पड़ा है कि अफ्तार पार्टी, उसमें हम इसको गुजार दें। अफ्तार सहाबा भी कराया करते थे और अफ्तार कराने का बहुत सवाब भी है, लेकिन आप गौर करें कि अभी की अफ्तार पार्टी और पहले की अफ्तार पार्टी में क्या फर्क हुआ करता था। ये अभी शान बनाना है, और पहले ढूंढा जाता था कि कौन वाकई रोजेदार है, और जिसको नसीब नहीं हो, जिसको नहीं मिल पा रहा है, उस तक वो बात को पहुंचाई जाए, उस तक वो अफ्तार को पहुंचाई जाए। लेकिन इसको भी एक फैशन बना करके और अपने पैसे की भी बर्बादी और लोगों का वक्त अलग खराब होगा। जैसे आपने अगर किसी के अफ्तार को कबूल कर लिया कि हाँ आपके अफ्तार पार्टी में आएंगे, तो जाहिर सी बात है कि आपको आधा घंटा पहले जाना पड़ेगा, फिर अफ्तार के बाद लोगों से मिलना जुलना, फिर वो दो तीन घंटे बर्बाद हो जाएंगे। और ये एक एक सेकंड रमजानुल मुबारक का हमारे लिए बहुत कीमती है। एक तरफ पूरी जिंदगी है और एक तरफ ये अय्याम मादूदात, गिनती के दिन है। तो इसको अगर हमने, इसकी कदर इस तरीके से नहीं होती है। और जो मर्द हजरात है वो भी, और जो मस्जिद के जो जिम्मेदारान हैं वो भी इसी महीने में सारे हिसाब किताब करते हैं, और खास करके शब कद्र की रात में, जिस रात जो रात अजीम और बरकत वाली है उसके अंदर। दूसरा, इस महीने के मकसद को पूरा ना करना। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे कोई शख्स ड्राइवर बनने के लिए, ड्राइवरी सीखने के लिए उसने किसी स्कूल में एडमिशन लिया, एक महीने की ट्रेनिंग थी, और एक महीने की ट्रेनिंग करने के बाद क्या होगा, वो जिंदगी भर ड्राइवर नजर आएगा, होगा नहीं होगा ऐसा? लेकिन कोई एडमिशन ले ले और उसके बाद उसे ड्राइवरी ना आए, इसका मतलब क्या हुआ? उसने उस स्कूल की और उस टाइम की कदर नहीं की। जो मकसद से उसका एडमिशन हुआ था उस मकसद को उसने पूरा नहीं किया। और रमजान का क्या मकसद है? सूरह बकरा आयत नंबर 184 में अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाता है, सूरह बकरा आयत नंबर 184 लिखें, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, या अय्युहल्लज़ीना आमनु, ए वो लोगों जो ईमान लाए, हर किसी से मुतालबा नहीं, और ये ईमान वाले से मुतालबा है, और अल्लाह रब्बुल इज्जत अगर किसी से मुतालबा करता है तो वो वाकई इस लायक होता है कि उस मुतालबे को वो पूरा कर सके। जैसे आप लोग यहां पर बैठे हुए हैं और मैं किसी ऐसे शख्स को फोर व्हीलर की चाबी नहीं दूंगा जो उसको चला ना सके, दूंगा क्या? और अगर ऐसे शख्स को दे रहा हूं मतलब मैं गलत हूं कि मैं ऐसे शख्स को दे रहा हूं जो उसको चला नहीं सकता, तो मैं उसको दूंगा जो उसको चला पाए। सेम इसी तरीके से अल्लाह रब्बुल इज्जत या अय्युहल्लज़ीना आमनू अगर कह दिया तो ईमान वाले के लिए वो चीज कोई मुश्किल नहीं। आप देखेंगे कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने नमाज, रोजा, हज, ज़कात और जितने भी अहकाम हैं वो सब ईमान वालों को खिताब किया, गैर ईमान वालों को नहीं किया। गैर ईमान वालों को जो खिताब किया अल्लाह ने, वो ईमान लाने का खिताब किया। गैर ईमान वालों को क्या खिताब किया? ईमान लाने का खिताब किया। और जो ईमान में आ गए उनके लिए फिर पूरे अहकाम और मसाइल है। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने यहां पर, हम अगर ईमान वाले हैं तो हमारे लिए काम मुश्किल नहीं होना चाहिए। क्या ईमान, क्या खिताब किया? या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए वो लोगों जो ईमान लाए हो, कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम, ए ईमान वालो, तुम पर रोजा फर्ज किया गया जैसे तुमसे पहले लोगों पर रोजा फर्ज किया गया था। क्यों फर्ज किया अल्लाह? क्या हिकमत है इसकी? क्या वजह है? क्यों तू हमको भूखा रखना चाहता है? ये सारी नेमतें तो अल्लाह ने हमारे लिए रखी है, फिर इन नेमतों को क्यों कुछ वक्त के लिए क्यों मना कर दिया अल्लाह रब्बुल इज्जत ने? उसकी क्या हिकमत है? अल्लाह फरमाता है, लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम मुत्तकी बन जाओ। तो अगर ये महीना पा करके हम मुत्तकी नहीं बने तो क्या मतलब हुआ इसका? इस महीने को पाने के बाद भी अगर हम मुत्तकी नहीं बने मतलब हमने इसकी कदर नहीं की। जैसे कोई ड्राइवरी के स्कूल में एडमिशन लिया उसने, और एक महीने बाद जब वो निकला तो वो ड्राइवर नहीं था, तो
तो गोया कि उसने अपना वक्त, पैसा और हर चीज बर्बाद किया। इसी तरीके से अगर हम रमजानुल मुबारक के अंदर दाखिल हुए ईमान वाले होने के साथ और हमने अगर तकवा नहीं आया, हम अगर अपने गुनाहों की माफी नहीं करा पाए, हम अगर जन्नत वालों नहीं बन पाए, गोया कि हमने तकवा इख्तियार नहीं किया। और अगर हमने तकवा इख्तियार नहीं किया यानी हमने इस महीने की कदर नहीं की। अब तकवा क्या होता है, आज की क्लास इंशाल्लाह ताला तकवे के ऊपर है। पिछली क्लास में हमने क्या होमवर्क था, क्या हमें काम करना था रमजानुल मुबारक की तैयारी के ताल्लुक से, तो तैयारी के ताल्लुक से हमारा काम यह था कि रमजान के आने के पहले हम घर की सफाई कर लें। रमजान में सफाई नहीं होगी। दूसरा था कि हमारी खरीदारी हो जाए। और तीसरा था कि दूसरे जितने भी जायद काम है उन कामों से हम अपने आप को फारिग कर लें। जैसे कोई दुकानदार है तो वो खरीदी अपने आप की कर ले, या और भी जो दूसरे काम है वो सारे काम हम कर लें। तो मैं उम्मीद करता हूं कि ये तीन काम हो चुके होंगे, ताकि अगला काम इस हफ्ते का मैं आपको दूं। बहुत कम वक्त बचा है ना। और नबी मुकर्रम इसकी तैयारी कब से करते थे बताइए? नबी नहीं, सहाबा करते थे 6 महीना। नबी के ताल्लुक से ये बात आती है कि नबी मुकर्रम 1 महीना पहले से अपने आप सहाबियात फरमाती है और उम्महातुल मोमिनीन फरमाती है कि नबी मुकर्रम इस कदर इबादत, इस कदर मेहनत करते कि ऐसी इबादत और मेहनत हम कोई दूसरे महीने में नहीं देखते। और जब रमजानुल मुबारक आ जाता तो कमर कस लेते और अपने पहलू को बिस्तर से अलग कर लेते, मतलब बिस्तर अब नहीं लगेगा। अल्लाहु अकबर। इस कदर जो मासूम अनिल खता है, जो बख्शे बख्शाए हैं, जिन्होंने अपनी जन्नत देख करके आए हैं, जिनके लिए मकाम महमूद का वादा है, जिनके लिए हौज कौसर का वादा है, उनकी ये आलम। और सहाबा का पहले से इंतजार करते, दुआएं करते 6-6 महीना पहले से कि अल्लाह जिंदा रख और पहुंचा दे, और बाद में 6-6 महीने तक फिर दुआएं करते कि अल्लाह जो इबादतें किए थे उसे कबूल कर ले। तो इस हम देखिए, हम कोई भी काम जब करते हैं, कोई अहम काम घर के अंदर आता है, शादी का आ रहा है या कोई और अहम काम आता है, तो क्या जब जिस दिन शादी होती है घर में उसी दिन तैयारी होती? महीनों पहले से प्लानिंग होती है, महीनों पहले से कार्ड बटेंगे, छपेंगे, उसमें क्या रहेगा और क्या खाना होगा और कौन सा हलवाई आकर के उसको बनाएगा और क्या चीज उसमें डलेगी। 1-2 घंटे की शादी के लिए इस कदर तैयारी जो हो करके गुजर जाना है। ये हमारी दुनिया और आखिरत पे डिपेंड करती है। ये रमजानुल मुबारक, ये दुनिया और आखिरत, इस पे हमारी इन्हिसार है और उसके लिए कोई तैयारी नहीं। बस सुन करके चले जाएं और उसको नजरअंदाज कर दें तो हम क्या सोच रहे हैं, किसका नुकसान होगा? हमारा ही नुकसान होगा। तो सबने कर लिए होंगे इंशाल्लाह, घर की सफाई, खरीदारी और दूसरे काम, जो जायज काम, जो दूसरे जायज और दूसरे भी काम है उनकी तैयारी। अब हमें अब इस हफ्ते में क्या करना है, दाखिले से पहले, क्योंकि हम इबादत के लिए, अल्लाह को राजी करने के लिए, और किस कदर नाराज है अल्लाह, किस कदर नाराज है, 8 किस्म के अजाब में मुलविस हैं इस वक्त हम, इस कदर नाराज है हमारा ये हकीर दुनिया कि जिसकी वक्त मच्छर के पर के बराबर भी नहीं अल्लाह के नजदीक, जिसकी कीमत मरी हुई बकरी के बच्चे के बराबर भी नहीं। इस दुनिया के अंदर हमारा चैन और सुकून अल्लाह ने खत्म कर दिया। इज्जत, दौलत, शोहरत, हर चीज छीन लिया। इस कदर नाराज, इस वक्त भी ना जागे, इस वक्त भी अगर हम सोने में और इसी तरीके से वक्त को गुजार दें तो इसका मतलब यह है कि हमें यकीन नहीं कि इस दुनिया का कोई बनाने और चलाने वाला है, हमें जिंदगी देने वाला और हमें मौत देने वाला है, मर करके हमें फिर से उठाने वाला है। जिस तरीके से वो सुला करके उठा देता है, उस तरीके से वो फिर सुला करके उठा देने वाला है। तो यकीन है हमें, तो हमें तैयारी करना होगा। तो अब हम इबादत के लिए, अपने रब को राजी करने के लिए रमजानुल मुबारक के अंदर दाखिल हो रहे हैं, तो सबसे पहले हमारी इबादत की जो कुंजी है, इबादत के कबूल होने की जो वजह है, चीज है, वो है हमारा ईमान। तो हम तजदीदे ईमान करेंगे। कैसे करेंगे? अपने अकीदे का मुहासबा करेंगे, अपने अकीदे को चेक करेंगे, उसमें तौहीद रुबूबियत, तौहीद उलूहियत,
और तौहीद अस्माउल हुस्ना को सरसरी तौर पर पढ़ते हुए निकलेंगे कि कहीं कहीं हमारी जिंदगी के अंदर खुफिया तौर पर शिर्क तो नहीं आ गया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा इकराम जिनकी शान यह है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने वही नाजिल फरमा दिया रजी अल्लाह अन्हु व रज़ुअन, उनके ताल्लुक से नबी मुकर्रम फरमाते हैं कि खबरदार हो जाओ, होशियार हो जाओ, चौकन्ना हो जाओ शिर्क से। वो चीटी की चाल से भी मख्फी चाल से जिंदगी के अंदर दाखिल हो जाता है। चीटी की चाल कितनी हल्की होती है, उससे भी ज्यादा हल्की शिर्क की चाल होती है। उससे अपने आप को तैयार रखो, उससे अपने आप को बचा कर रखो। तो हमें देखना है कि कहीं ऐसा तो नहीं कि शिर्क हमारी जिंदगी के अंदर दाखिल हो गया है, अपनी जात का शिर्क हो गया है, अपने किसी बड़े का को हमने अल्लाह का मुकाबिल समझ लिया है, किसी की बात को हमने अल्लाह की बात के ऊपर रख लिया है, किसी और को हाजत पूरी करने वाला और मुसीबत का दूर करने वाला समझ लिया, हाजत रवा और मुश्किल कुशा समझ लिया है। कहीं ऐसा तो नहीं कि किसी और की मोहब्बत अल्लाह की मोहब्बत से ज्यादा हो गई, कहीं ऐसा तो नहीं कि किसी और का डर अल्लाह रब्बुल इज्जत के डर से ज्यादा हो गया। तो उसको हम चेक करेंगे इंशाल्लाह ताला। वो सुबह क्लास लग रही है 8 बजे से 9 बजे तक, उसमें हम देखें। दूसरा हम देखेंगे और जिसके पास जो वसाइल है, जो किताबें हैं, उन किताबों के जरिए से ये तीनों चीज को कंप्लीट करेंगे आने के पहले, रमजानुल मुबारक के आने के पहले। ईमान को चेक करेंगे किस तरीके से, रुबूबियत के सारे पॉइंट्स को देखेंगे, उलूहियत के और अस्माउल हुस्ना के, कि अल्लाह रब्बुल इज्जत की जो अस्माउल हुस्ना है उस पर मेरा वैसा ही ईमान है या नहीं जैसा अल्लाह रब्बुल इज्जत चाहता है। अब हम दाखिल होंगे। तो सबसे पहले दाखिले के लिए अकीदे का मुहासबा करेंगे, तजदीद ईमान करेंगे, तजदीद अकीदा करेंगे, उसके बाद तजदीद मसाइल। अब मसले के अंदर हम सबसे पहले, और इंशाल्लाह ताला अगले हफ्ते जो क्लास मेरे बाद जो क्लास होगी वो बुशरा की क्लास होगी, और उस क्लास में बुशरा मोहम्मदी की, और उस क्लास में हमें अपने तहारत के मसाइल को एक दूसरे से समझना है, यानी चेक करवाना है, चेक करना है, क्योंकि कई सालों से हम तहारत और वुजू वगैरह पाकी साफी करते चले आ रहे हैं। हो सकता है कोई एक आध मसला हमसे स्लिप हो गया, शैतान ने कोई मसला हमसे स्लिप कर दिया और हम करते चले आ रहे हैं और हमें पता नहीं, तो इसमें कोई शर्म की बात नहीं है। हम आपस में सहाबा इकराम बहुत बड़ी बड़ी उम्र में भी सीखते थे और उसको रिवाइज भी करते थे। खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमजानुल मुबारक में और जिब्राइल अलैहिस्सलाम ये दोनों बैठ करके और कुरान को रिवाइज करते थे, तो इसमें कोई छोटी बात नहीं। हो सकता है कोई चीज हमारे से स्लिप हो जाए तो हम उसको कंप्लीट करेंगे, ये अगले हफ्ते होगा इंशाल्लाह ताला। इसके बाद इस हफ्ते में सबसे अहम काम करना है कि हमें अपने रिश्तेदारों से ताल्लुक को कायम कर लेना है। अगर किसी से रिश्ता टूटा हुआ है तो उसको जोड़ लेना है इंशाल्लाह ताला। इसकी फजीलत में अगले हफ्ते बताऊंगा कि रिश्तेदारों के जो हमसे बात नहीं हो रही है या कई दिनों से बात नहीं हुई है उनसे भी फोन लगाकर बात कर ले। हमारे वालिदैन का अगर इंतकाल हो गया है तो उनके जो मिलने वाले हैं उनको फोन लगा ले, उनसे बात कर ले, क्योंकि उनका भी हक है। वालिदैन के खत्म हो जाने के बाद उनके दोस्तों का हक हमारे ऊपर होता है, तो हम उनसे बात कर ले। चलिए, आज हमारा जो मौजू रहेगा वो है तकवा, क्योंकि ये मकसद है रमजानुल मुबारक का, रोजे का, कि अल्लाह रब्बुल इज्जत हमको लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम मुत्तकी हो जाओ। तो ये तकवा क्या चीज है? तकवे के ताल्लुक से हम देखते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी कोई खिताब फरमाते, जुमे का खिताब हो, ईद का खिताब हो, या निके का खिताब हो, या कोई भी खिताब, खुतबा हाजा पढ़ते, और खुतबा हाजा के अंदर कुरान के अंदर कितनी आयतें, तकरीबन 6600 के आसपास आयतें, लेकिन उसमें से सिर्फ 3 आयत को मुंतखब करते, कितने आयत, 3, और तीनों आयत एक ही मौजू पे, एक ही सब्जेक्ट पे, या अय्युहल्लज़ीना आमनु तकुल्लाह, या अय्युहन्नासु तकु, या अय्युहल्लज़ीना आमनु तकुल्लाह, तीनों तकवे की आयत, कि ए ईमान वालों, ए लोगों, तकवा इख्तियार करो। ठीक है,
दूसरा हम देखते हैं, इससे यह पता चला कि तकवे की कितनी अहमियत है और जितने भी हम इसे अमल करवाए जाते हैं उसके पीछे क्या राज है। नमाज के ताल्लुक से अल्लाह फरमाता है अनिल फाहिशाई वल मुनकर वल बगी, नमाज फाहिश और बुराई से तुमको रोकती है यानी तकवा तुम्हारे अंदर लेकर के आती है। रोजा लअल्लकुम तत्तकून, रोजा इसलिए फर्ज किया ताकि तुम मुत्तकी बन जाओ। हज, हज के ताल्लुक से अल्लाह फरमाता है कि जाते राह रख लो और बेहतरीन जाते राह तुम्हारे दिल का तकवा। जब हम कुर्बानी करते हैं कुर्बानी के ताल्लुक से अल्लाह कहता है कि तुम्हारा खून और गोश्त मुझ तक नहीं पहुंचता, क्या पहुंचता है? तुम्हारे दिलों का तकवा पहुंचता है। तो तकवा कितना अहम है इसको हम आज समझेंगे इंशाल्लाह ताला। और तकवा अगर हमने नहीं लाए तो गोया कि हमने रमजान की कदर नहीं की, और रमजान की अगर कदर नहीं किए तो जिस तरीके से ये रहमतों और बरकतों के साथ आया है उसी तरीके से अजाब और मुसीबतों के साथ भी आएगा। और हम देख लें कि पिछला रमजान हमने कैसा गुजारा था कि ये बीमारी फिर से लौट करके हमारे ऊपर आ रही है। इसके बाद भी अगर मुसलमान न डरे, इसके बाद भी अल्लाह रब्बुल इज्जत की नाफरमानी और उसकी बगावत से न तौबा करे तो फिर यूं समझ लीजिए कि इसकी आ ही गई। और आप देख लें कि अजाब जब टलता है और फिर लौट करके आता है वो बहुत सख्ती के साथ आता है। अल्लाह हम सब की हिफाजत फरमाए और हम सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन या रब्बुल आलमीन। तकवे की एक वर्कशॉप मैं तैयार कर रहा हूं जिसके अंदर तकवे के, कुरान के अंदर तकवे के ताल्लुक से अल्लाह रब्बुल इज्जत ने तकरीबन 258 आयतें बयान फरमाई। तकवे में कितनी? 258। तकवे के लिए कई लफ्ज आते हैं, फत्तकू, फत्तकूनी, वत्तकू, तत्तकून, लिल मुत्तकीन, मुत्तकूना, तत्तकूना और भी लफ्ज। लेकिन इसका जो रूट है, इसका जो बेस है वो है वाव काफ और या। तो वाव और काफ, वाव काफ या से कुरान के अंदर जो लफ्ज बने हैं तकवे के लिए वो 258 के आसपास है तकरीबन, जिसमें से ज्यादातर मैंने नोट कर लिया और उसको कुछ हिस्सों में मैंने डिवाइड किया हूं। जैसे तकवे का हुक्म अल्लाह ने कितनी जगह दिया, बेशुमार। फिर उसके बाद तकवे का दुनियावी फायदा क्या है, अगर हम तकवे वाले हो जाएंगे तो दुनिया में क्या मिलने वाला है। इसी तरीके से तकवे का उखरवी फायदा, मरने के बाद तकवे का क्या फायदा है, तकवा कैसे आएगा हमारी जिंदगी के अंदर, क्या करें हम कि तकवा आ जाए। और इसी तरीके से मुत्तकी ही फला पाने वाले हैं, यानी कामयाब होने वाला अगर कोई है तो वो मुत्तकी ही कामयाब होने वाला है। छठवां, मुत्तकी की सिफत, मुत्तकी कौन है, क्योंकि आज हमारे मुआशरे में तकवे की भी अलग अलग परिभाषाएं हो गई। किसी ने दाढ़ी बहुत लंबी कर लिया तो साहब वो तकवे वाला, किसी ने बुरखा बहुत अच्छा पहन लिया साहब वो तकवे वाली, किसी ने फला काम कर लिया तकवे। अल्लाह ने डांट करके कहा कि रोजेदारों को पानी पिला देना और उनकी खिदमत कर लेना, तुमने क्या समझ लिया ये तकवा है? फिर अल्लाह ने बताया कि तकवा क्या है। तो ये तकवे के अंदर है, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने दाढ़ी का हुक्म दिया, पर्दे का हुक्म दिया, ये तकवे के अंदर है। लेकिन असल तकवा क्या है, तकवे वाले की सिफत क्या होती है, क्या क्वालिटी होना चाहिए कि उसको तकवा कहेंगे, उस पर मैंने एक पॉइंट बनाया। सातवां, मुत्तकियों का अल्लाह का हुक्म, मुत्तकियों को अल्लाह क्या ऑर्डर करता है। और इस तरीके से आठवां, तकवा न इख्तियार करने वाले की सजा क्या है। और इसके बाद मुत्तकी को, मुत्तकी की नेकियां अल्लाह रब्बुल इज्जत जाया नहीं करता। और हम में जैसे अक्सर लोग यूं समझते हैं कि जो पैसे वाला है वो बेहतर है, जो सैयद है वो बेहतर है, जो फला खानदान से ताल्लुक रखता है वो बेहतर है, जो इज्जत वाला है वो बेहतर है, जो बड़े कारोबार वाला है वो बेहतर है, जो बड़ी डिग्रियां वाला है वो बेहतर है। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस ताल्लुक से भी फरमाया कि मेरे नजदीक बेहतर वो है जो ज्यादा अल्लाह से डरने वाला, तकवा रखने वाला है। सूरह हुजरात के आयत नंबर 13 के अंदर फरमाया। चलिए, इस पर मैं आपसे बात करने के पहले तकवे के ताल्लुक से चंद नुकात जो मैं आपको नोट कराना चाहता हूं उसको नोट करें। तकवे की फजीलत और उसकी अहमियत, ऊपर लिखे तकवे की फजीलत और उसकी अहमियत। तकवे का बदला जन्नत है।
सूरह आले इमरान आयत नंबर 133, तकवे का बदला जन्नत है। सूरह आले इमरान आयत नंबर 133, और दौड़ो अपने रब के तरफ और ऐसी जन्नत के तरफ जिसकी चौड़ाई आसमान और जमीन के बराबर है। अल्लाह अकबर, आसमान और जमीन की चौड़ाई देख रहे हैं आप? आसमान और जमीन के बीच में ये जो पृथ्वी है हमारी, जो अर्थ है, इसकी वक़्त कितनी है? मच्छर के पर के बराबर भी नहीं। अगर आप स्पेस में जाएंगे तो हमारी पूरी गैलेक्सी मच्छर के पर के बराबर दिखती है, पूरी गैलेक्सी। और ऐसी गई गैलेक्सियों का झुंड, और ऊपर जाएंगे तो वो और उतना छोटा दिखेगा। लेकिन खालिक कायनात, जिसने इस कायनात को बनाया है, जिसने इस स्पेस को बनाया, वो क्या फरमाता है कि उस जन्नत की तरफ दौड़ो, उस जन्नत की तरफ वसीला तलाश करो, उस जन्नत की तरफ पहुंचने के लिए जद्दोजहद और कोशिश करो, जिसकी वसत, जिसकी लंबाई और चौड़ाई कितनी है? आसमान और जमीन के बराबर। और ये किसके लिए तैयार किया? अल्लाह फरमाता है जिसे मुत्तकियों के लिए तैयार किया गया है। अगर तकवा नहीं तो भूल जाए, हमें ऐसी जन्नत मिलने वाली है। दूसरा, तकवा कर्म व शर्फ का जरिया है। तकवा कर्म व शर्फ का जरिया है। अल्लाह फरमाता है सूरह हुजरात आयत नंबर 13, सूरह नंबर तकवा कर्म व शर्फ का जरिया है। इन्ना अक्रमकुम इंदल्लाही अतकाकुम। सूरह हुजरात लिखिए आपने 13 नंबर। बिलाशुबा तुम में अल्लाह के नजदीक सबसे ज्यादा बुजुर्ग वो है जो तुम में सबसे ज्यादा परहेजगार है। हम क्या समझ रहे थे कि फला खानदान वाला बेहतर है, फला कारोबार वाला, फला डिग्री वाला, फला फला, जैसे शैतान ने समझ लिया था कि मैं आग से हूं इसलिए मैं बेहतर हूं, और इसी बदगुमानी ने और तकब्बुर पैदा किया। बदगुमानी ने, इल्म का ना होना बदगुमानी को पैदा करता है, और बदगुमानी तकब्बुर को पैदा करती है, गलत गुमान। तो इल्म अगर हमारे पास है तो हमें पता चल गया कि अल्लाह के नजदीक तकवे वाला कीमती है। कोई अल्लाह के पास पोस्ट और तुम्हारा कुछ भी नहीं चलता। तो ये अल्लाह के नजदीक करम और शर्फ की चीज क्या है? तकवा है। तीसरा पॉइंट लिखें, तकवा अल्लाह के वलियों की सिफत है। वली यानी अल्लाह के दोस्तों की सिफत है, और अल्लाह के विलायत हासिल करने का जरिया है। अल्लाह की विलायत अगर हमें हासिल करना है तो हमें भी अपने अंदर तकवा लाना पड़ेगा। अल्लाह के वलियों की सिफत है, और अल्लाह की विलायत हासिल करने का जरिया है। अल्लाह फरमाता है अल्लाह वलियुल मुत्तकीन, सूरह जासियात आयत नंबर 19। इसी की दूसरी आयत भी लिखें, सूरह यूनुस सूरह नंबर 62 आयत नंबर 10। याद करो, बिलाशुबा अल्लाह के औलिया पर ना कोई खौफ होगा और ना वो गमगीन होंगे। अला इन्ना औलिया अल्लाही ला खौफुन अलैहिम वलाहुम यहज़नून, ना उन्हें कोई खौफ होगा और वो ना गमगीन होंगे। और फिर फरमाता है ना, आमनू व कानू यत्तकून, वली वो है जो ईमान लाए और तकवा इख्तियार करे। तो विलायत कैसे हासिल होगी? तकवा और ईमान के साथ, ईमान और तकवे के साथ। चौथा पॉइंट, बेहतरीन रिस्क, रिस्क के लिए परेशान है, बेहतरीन रिस्क की कुशादगी का जरिया। रिस्क किसको कहते हैं, कौन बताएगा? जिंदगी गुजारने के लिए। जी माशाल्लाह, जिंदगी गुजारने के लिए जो जो चीजों की जरूरत पड़ती है वो सब रिस्क है। तो रिस्क अब किन चीजों की जरूरत नहीं है हमें, और हम तो कमजोर पैदा ही किए गए,
क्योंकि हमारा रब ये चाहता है कि हमारा ताल्लुक उससे बना रहे। तो उससे कैसे बना रहेगा, जब हम हर उम्र में हमें किसी न किसी चीज की जरूरत होती है, तो उन जरूरतों को पूरा करने के लिए हम अपने रब से राबते में रहें, उससे हमारा ताल्लुक बना रहे। इसलिए अल्लाह ने हमें कमजोर पैदा किया और यही आजमाइश दी है। बेहतरीन रिस्क की कुशादगी, कुशादगी है ना, कुशादगी समझ रहे आप, फैलाओ, हाँ ज्यादा होना कुशादगी का जरिया है। जरिया यानी जरिया समझ रहे हैं, हाँ सोर्स। अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाता सूरह तलाक आयत नंबर 3, और जो अल्लाह का डर यानी तकवा इख्तियार करते हैं वो उसके लिए मुशक्कत से निकलने का रास्ता बना देता है। मतलब कहीं मुशक्कत यानी किसी मजबूरी में, किसी मुसीबत में फंस गए। कई किस्म की मुसीबतें इंसान के अंदर आती है, तो किसी मुसीबत में फंस गए तो अल्लाह रब्बुल इज्जत उसको निकलने का रास्ता बता देता है, रिश्ते निकलने का रास्ता उसके लिए आसान कर देता है। किसके लिए, वमय्यत्तकिल्लाह, जो अल्लाह रब्बुल इज्जत का तकवा इख्तियार करेगा। आगे फरमाता अल्लाह, और उसको ऐसी जगह से रिस्क देता है जहां से उसे गुमान भी नहीं होता। कैसी जगह से रिस्क देगा अल्लाह, जहां से सोच भी आपकी नहीं पहुंच सकती कि यहां से रिस्क मिल सकता है, अल्लाह रब्बुल इज्जत वहां से रिस्क देता है। वहां से जिंदगी गुजारने की चीजें, बीमारी से शिफा ऐसी जगह से अल्लाह दे देगा कि गुमान नहीं होगा। कोई परेशानी आई है, उस परेशानी से दूर अल्लाह रब्बुल इज्जत ऐसी जगह से कर देगा जहां से गुमान नहीं होगा। तो अगर हम तकवा इख्तियार करेंगे तो दुनिया के अंदर आने वाली मुसीबतों और परेशानियों से बचेंगे। वक्त हमारा खत्म हो रहा है, 5-10 मिनट और बचे, एक पॉइंट और लिखें, पांचवा, अल्लाह के तरफ से बसीरत और गुनाहों की बख्शिश का जरिया। अल्लाह के तरफ से बसीरत क्या मतलब हुआ इसका, नहीं हाँ बसीरत, बसारत से ये चले आयत देख लेते हैं, उसमें और समझ में आएगा। सूरह अनफाल आयत नंबर 29, सूरह अनफाल आयत नंबर 29, बसीरत और गुनाहों की बख्शिश का जरिया। हाँ बसीरत देखने से, माशाल्लाह, अल्लाह के तरफ से बसीरत और गुनाहों की बख्शिश का जरिया। आयत नंबर 29, अल्लाह फरमाता है ए ईमान वालों, अगर तुम अल्लाह से डरोगे, अल्लाह का तकवा रखोगे, तो वो तुम्हें फैसले की ताकत देगा। ये भी ताकत कोई कम ताकत नहीं, पहली सिफत क्या देगा, फैसले की ताकत देगा और तुम्हारे गुनाहों को दूर कर देगा। दूसरा, और गुनाहों को माफ कर देगा। तीनों कमाल की चीज। फिर से आप गौर करें इस आयत पर, ए ईमान वालों, मुतालबा किससे, मतलब ईमान वाले अगर हम हैं तो हमारे अंदर तकवा आएगा, तकवा आना हमारे लिए कोई मुश्किल नहीं। ए ईमान वालों, अगर तुम अल्लाह से डरोगे, तकवा इख्तियार करोगे, तो वो तुम्हें फैसले की ताकत देगा। कब कौन सा काम कहां क्या करना है, कौन सी स्टेप लेना है, ये ताकत देगा, और तुम्हारे गुनाहों को दूर कर देगा। यानी गुनाह के जो काम हमारी जिंदगी के अंदर बसे हुए हैं, जिन गुनाहों को हम छोड़ना चाह करके भी नहीं छोड़ पा रहे, उसको छोड़ने की ताकत पैदा होगी, और गुनाहों को माफ करेगा। जिन गुनाहों की वजह से एक के बाद दूसरी मुसीबत, एक के बाद दूसरी परेशानी आती है, उससे निकलने का रास्ता आसान करेगा। चलो अब चंद मिनटों के अंदर जो वर्कशॉप तैयार हो रही है, 258 आयतों पर मुश्तमिल ये वर्कशॉप है, जो सिर्फ तकवे के ऊपर है। तकवे के मैंने आपको 10-12 पॉइंट बताया, उसमें सबसे पहला पॉइंट था हमारा तकवे का हुक्म। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बेशुमार, असल में मैंने अभी इसमें से 100 आयतों के आसपास मैं रिसर्च कर चुका हूं, अभी 158 आयतें रह गई। वक्त की कमी की वजह से मैं इसको कंप्लीट नहीं कर पाया हूं, आयतें मेरे पास हैं, बस उसको पढ़ करके और उसको उसकी जगह पर सेट करना है कि ये किस हुक्म पर ये आयत आ रही है। तो तकवे का हुक्म अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बेशुमार जगह, और सबसे ज्यादा जगह अल्लाह ने तकवे का ही हुक्म दिया है कुरान के अंदर। दूसरे हुक्मों के मुकाबले में, यानी तकवे के ताल्लुक से, दूसरा तकवे का दुनियावी फायदा,
چند دنیاوی فائدے میں آپ کو بتاتا ہوں. سورہ بقرہ آیت نمبر 2 کے اندر اللہ فرماتا ہے ہدایت دوں گا. الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فی ھدى للمتقین. دیکھیے قرآن جو ہے یہ اللہ کا کلام ہے. کلام یعنی کتاب نہیں, کتاب تو کہتے ہیں اس کو, کلام یعنی بات کرنا. اور یہ الہامی کتاب ہے, یہ روحانی کتاب ہے. یہ جب کتاب پڑھی جاتی ہے تو عوام تین حصوں میں بٹ جاتی ہے. دنیا کی کوئی کتاب کے ساتھ ایسا نہیں ہوتا, لیکن اس کلام کو جب ہم پڑھتے ہیں تو دنیا تین حصوں میں بٹتی ہے. جو سامعین ہے اس میں تین حصے ہو جاتے ہیں, ایک حصہ کافروں کا, انکار کرنے والوں کا, اور یہ قرآن جتنا سنتے جائے گا اس کا انکار اتنا ہی بڑھتے جائے گا, یہ عجیب و غریب بات. اور ایک حصہ کنفیوز لوگوں کا یعنی منافقوں کا, اور یہ جتنا قرآن سنے گا اتنا اس کی منافقت بڑھتی جائے گی. اور ایک حصہ ہو جائے گا ایمان والوں کا, اور وہ جتنا ایمان قرآن سنے گا اس کے ایمان میں اضافہ ہوتا رہے گا. اب یہ جو قرآن جو عظیم الشان کتاب ہے, جس کے تعلق سے عمر فاروق فرماتے ہیں کہ یہ دنیا میں جوال کا اور عروج کا ذریعہ ہے, یا اسی سے دنیا کے اندر عروج, اگر ہم نے اس کے حقوق کو ادا کیے, اور 600 ہجری تک آپ دیکھیں دنیا عروج پر تھی 600 ہجری تک, اور 600 ہجری کے بعد جب ہم نے اپنے بچوں کے ہاتھ سے اللہ کے کلام کو ہٹا لیا, یعنی اسکول الگ اور مدارس الگ ہو گئے, بس زوال آنا شروع ہو گیا اور برباد. تو یہ الہامی کتاب ہمیں کب فائدہ پہنچائے گی؟ یہ روحانی کتاب ہمارے اندر روح کب پھونکے گی؟ جب ہمارے اندر تقویٰ ہوگا. دلیل الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فی ھدى للمتقین. یہ ہدایت ہے کس کے لیے؟ اب متقی کی صفت سے بتا دی کہ متقی یہ ہوتا ہے. تو اگر ہم ہدایت چاہتے ہیں تو اس دن صراط المستقیم بار بار بولنے سے نہیں ہوگا, ہمارے اندر تقویٰ پیدا کرنا ہوگا. اگر ہم تقویٰ پیدا کریں گے تو پھر قرآن جو ہے ہمارے اندر سے برائیوں کو نکالے گا اور ہمارے اندر اچھائیوں کو لانا شروع کر دے گا. دوسرا تقوی 194 میں اللہ فرماتا ہے سورہ بقرہ کی کہ اللہ کا ساتھ نصیب ہوگا, متقی کے ساتھ اللہ رب العزت ہوتا ہے. سورہ آل عمران کے آیت نمبر 76 میں اللہ فرماتا ہے کہ اللہ کی محبت, اللہ متقیوں سے اللہ محبت کرتا ہے. اب بتائیں ساری کائنات کا خالق اور مالک کسی سے محبت کرنے لگے؟ صرف تقوی, کوئی بہت بڑی چیز نہیں ہے. پہاڑ اکھاڑ کر کے دوسری جگہ گاڑنے کی بات نہیں کی جا رہی, نہر کو کاٹ کر کے دوسری طرف سے اس کو بہا دینے کی بات نہیں کی جا رہی, صرف تقوی رکھنا ہے. تقوی کیا ہے؟ عمر فاروق سے کسی نے پوچھا کہ تقوی کیا ہے, تو آپ نے فرمایا کہ جب کانٹے والی جھاڑیوں سے تم نکلتے ہو تو کیسے نکلتے ہو؟ اپنے دامن کو بچاتے ہوئے. اب یہ کانٹوں کا پتہ کرنا پڑے گا ہمیں کہ ہماری زندگی میں, جبھی تو ہم اس سے بچیں گے. یعنی گناہ کو سمجھنا ہوگا نا, گناہ کو جاننا ہوگا. خیر تقوی کیا ہے انشاءاللہ تعالی وہ آگے بات آئے گی. سورہ آل عمران کی آیت نمبر 120 کے اندر پھر اللہ فرماتا ہے کہ ان کا مکر متقیوں کو کوئی نقصان نہیں پہنچاتا. اب یہ جتنی بھی سازشیں میں نے پچھلے بار آپ کو بتایا تھا, 72 دل ہمارے خلاف کام کر رہے ہیں, لیکن اگر ہم متقی ہو جائیں گے تو جیسے 32 دانتوں کے بیچ میں اللہ زبان کی حفاظت کرتا ہے, ہماری حفاظت کرے گا, کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا. سورہ آل عمران میں ہی آیت نمبر 125 کے اندر اللہ فرماتا ہے کہ اللہ فرشتوں سے ان کی مدد کرے گا متقیوں کی. سورہ آل عمران کی آیت نمبر 138 میں اللہ فرماتا ہے ہدایت بھی متقیوں کو ہی دوں گا. سورہ نمبر 5 آیت نمبر, سورہ مائدہ آیت نمبر 46 کے اندر فرماتا ہے ہدایت اور نصیحت تو وہی قبول کرتے ہیں جو متقی. اور بھی اس طریقے سے بہت سارے فائدے, وقت کم ہے اس وجہ سے میں اس کو چھوڑ رہا ہوں, آگے چلیں. تقوی کا اخروی فائدہ, آخرت میں کیا فائدہ ہے, اس کی بھی بہت ساری دلیلیں ہیں, اور سب فائدے جو ہیں جا کر کے دنیا آخرت کی کامیابی اور کامرانی کے ہیں. حشر کے میدان میں بھی اللہ کس طریقے سے سپورٹ کرے گا, اور پھر ہمیشہ ہمیشہ کے عیش آرام زندگی اور جنت کے اندر, اور اللہ کا دیدار اور صحابہ اکرام سے ملاقات اور انبیاءوں کا ساتھ, یہ نصیب فرمائے گا اللہ متقیوں کے ساتھ. چوتھا تقوی کیسے آئے گا, یہ سب سے اہم پوائنٹ ہے. ہماری زندگی کے اندر تقوی کیسے آئے گا, اس تعلق سے میں نے ابھی تک 5 یا 6 آیتیں نکال پایا ہوں,
इंशाल्लाह ताला जब ये वर्कशॉप कंप्लीट होगा तो अलग से हम एक क्लास लेंगे जो पूरी सिर्फ तकवे के ताल्लुक से रहेगी, 2 घंटे की इंशाल्लाह। उसमें हम ये पूरे पॉइंट्स को कवर करेंगे। तो तकवा कैसे आता है? तकवा आता है तौहीद से। सूरह बकरा आयत नंबर 21 के अंदर अल्लाह ने फरमाया। इसी तरीके से तकवा आता है कुरान के साथ सही ताल्लुक जोड़ने से, कुरान पर तदब्बुर करने से। सूरह नंबर 2 आयत नंबर 63 के अंदर अल्लाह ने फरमाया, 63 के अंदर। और सूरह बकरा आयत नंबर 183 में क्या फरमाया अल्लाह ने? रोजा रखने से तकवा आता है। कल इंशाल्लाह ताला पिछले अगले हफ्ते मैं आपको बताऊंगा रोजा रखने से तकवा क्यों आता है, कैसे आता है, और तकवा कैसे आता है। फिर सूरह नंबर 6 आयत नंबर 51 के अंदर अल्लाह फरमाता है कुरान, कुरान के जरिए। और सूरह नंबर 6 आयत नंबर 153 के अंदर अल्लाह ने फरमाया कि तकवा आएगा इत्तेबा से, नबी मुकर्रम की पैरवी करने से। और भी इसमें जो पॉइंट्स आएंगे मैं इंशाल्लाह आगे बताऊंगा आपको। पांचवा लिखते हैं मुत्तकी फलाह पाएगा। कामयाब और कामरान अगर हमको होना है इस दुनिया की जिंदगी में, सक्सेस होना चाहते नहीं चाहते? कहां कहां सक्सेस होना चाहते हैं? नहीं, दुनिया के अंदर किस किस फील्ड में सक्सेस होना चाहते हैं? हर फील्ड में सक्सेस होना चाहते हैं, बिजनेस के अंदर भी, रिश्तेदारियों के अंदर भी, बेहतरीन माँ की शक्ल में, बेहतरीन बीवी की शक्ल में, बेहतरीन बेटी की शक्ल में, हर जगह सक्सेस होना चाहते ना। तो मुत्तकी ही फला पाएगा, दुनिया और आखिरत की फला ये पाएगा। सूरह बकरा की आयत नंबर 189 और सूरह माईदा आयत नंबर 100 के अंदर अल्लाह ने फरमाया। और भी आयतें यहां पे आने वाली है। इसके बाद मुत्तकी की सिफत की मुत्तकी कौन है, ये बहुत अहम था। वक्त थोड़ा सा, बस एक आयत। मुत्तकी कौन है? हमने, हमारे दिमाग में शैतान ने नई नई चीजें डाल दिया है और हम सबको उसने ये लगा दिया है कि तू ही मुत्तकी है। आग बन करके सोचिए मुत्तकी कौन है, सबसे बेहतर कौन? सही सही बताना आप। नहीं नहीं, हमारे बीच में सबसे बेहतर कौन? सही सही बताना, आग बन करके सोचिए। जुल्फिया जी ने बोली नहीं बोली, तो सबसे बेहतर हमें शैतान दिमाग के अंदर यही डालता है, तू ही बेहतर है। तो मुत्तकी की सिफत क्या है? मुत्तकी की सिफत सूरह नंबर, सूरह बकरा आयत नंबर 66 में भी अल्लाह ने फरमाया और सूरह बकरा आयत नंबर 177 में आपको पढ़ करके सुनाना चाह रहा हूं। 177 नेकी और भलाई ये नहीं कि तुम अपना मुंह पूरब और पश्चिम, मगरिब और मशरिक की तरफ फेर लो, बल्कि नेकी तो ये है तो शख्स की है जो अल्लाह पर, सबसे पहले क्या अकाइद की बात हो रही है, अल्लाह पर, आखिरत के दिन पर, फरिश्तों पर, किताबों पर। जबकि पहले जो बात कही गई क्या फरमाया अल्लाह ने? नेकी की भलाई सिर्फ ये नहीं कि तुम अपना मुंह पूरब और पश्चिम की तरफ, यानी मगरिब और मशरिक की तरफ कर लो, किबला रुख होकर के खड़े हो जाओ, हाजियों को पानी पिला दो, दूसरी आयत में आया, तो यही नहीं है। नेकी तो बस उस शख्स के लिए है जो अल्लाह पर, आखिरत के दिन पर, फरिश्तों पर, किताबों पर और नबियों पर ईमान लाए। ईमानियत आ गया इसके अंदर, बेस, ईमान का बेस आ गया, बेसिक ऑफ इस्लाम, तो ईमान। और माल से मोहब्बत के बावजूद उसे रिश्तेदारों, यतीमों, मिस्कीनों और मुसाफिरों, सवार करने वालों और गर्दन छुड़ाने वालों के लिए खर्च करो और नमाज कायम करो, करें और जकात दें। देखिए नमाज का हुक्म, हम ये समझते हैं कि हम 5 वक्त के नमाजी हो गए, हम मुत्तकी, लेकिन नमाज के पहले अल्लाह ने ईमान को लेकर जाया है, अमल के पहले अकीदे की वजन है। तो ईमान लाए, फिर उसके बाद फिर जकात को लेकर आया, यानी अल्लाह ने जो दिया है उसको अल्लाह के रास्ते में खर्च करना, फिर उसके बाद नमाज, नमाज कायम करें और फिर उसके बाद जकात दें। अब ये जो फर्ज जकात है उसका जिक्र किया। और नेकी उनकी भी है जब वो अहद यानी वादा कर ले तो उसे अपना अहद यानी वादा, वचन जो करते हैं वो पूरा करें। तंग दस्ती और तकलीफ में और लड़ाई के वक्त जब अल्लाह के लिए जद्दोजहद करते हैं, लड़ाई करें, तो वहां
लोग सच्चे और वहां पर भी वो सब्र करते हैं, यानी अल्लाह के दीन पर अमल करने में ये लोग सब्र करते हैं, यही लोग सच्चे और वही मुत्तकी हैं। ये है मुत्तकी की पहचान मुख्तसर की। और भी इस ताल्लुक से आयतें आएंगी इंशाअल्लाह ताला, अगले बार में रखूंगा। सातवां पॉइंट था हमारा मुत्तकियों को अल्लाह का हुक्म। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें क्या ऑर्डर देता है मुत्तकियों को, उसको भी हम देखेंगे इंशाअल्लाह ताला। सूरह बकरा आयत नंबर 180 के अंदर, सूरह बकरा आयत नंबर 237 के अंदर और 241 और 669। इस तरीके से आठवां तकवा न इख्तियार करने वालों का अंजाम, सूरह बकरा आयत नंबर 206। इनका अंजाम जो है बहुत संगीन अंजाम। आखिरी पॉइंट, मुत्तकी की नेकी जाया नहीं जाती। इसका मतलब जो तकवा इख्तियार नहीं करेगा उसकी नेकी बर्बाद हो जाएगी। सूरह आले इमरान आयत नंबर 115 में अल्लाह फरमाता है, ये जो भी भलाई करे उनकी नाकदरी नहीं की जाएगी और अल्लाह परहेजगारों को मुत्तकियों को खूब जानता है। सूरह मायदा सूरह नंबर 5 आयत नंबर 27 में अल्लाह फरमाता, तकवे वालों का ही अमल कबूल करता हूं। किसका अमल कबूल करता हूं? और हम में बेहतर कौन? जो हम में ज्यादा अल्लाह से डरने वाला है, अल्लाह का तकवा रखने वाला है। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ है कि जो कुछ भी हमने पढ़ा उस पर हमें मजीद गौर फिक्र करने और अमल करने की तौफीक और नसीब अता फरमाए। इस हफ्ते हमें क्या क्या काम करना है? पिछले हफ्ते के काम को याद करें, घर की सफाई, खरीदारी, जो शॉपिंग है, जो रमजान भर और रमजान की सारी रातों में और आखिरी शबों में बाजार के अंदर नजर आते हैं, वो हमारी क्लास के लोग नहीं आना चाहिए। भाई नहीं आएंगे। और दूसरे जो काम हैं, जायद काम घर के, उसको हमें जल्द से जल्द खत्म कर लेना है, ताकि हमारा रब भी देख रहा है, सुन रहा है, जान रहा है कि ये मेरा बंदा मुझे राजी करने के लिए पहले से तैयारी कर रहा है। कितना खुश होगा हमारा रब, तो उसके लिए तैयारी करें। दूसरा, अकीदे की इस्लाह करेंगे, अकीदे को चेक करेंगे, तौहीद अस्माउल हुस्ना से, तौहीद रुबूबियत और उलूहियत से। अगले हफ्ते आपकी तहारत का वर्कशॉप होगा और बुशरा मोहम्मदी आपसे एक एक मसले तहारत के पूछेंगे और उसको आपको समझना है और उसको पूरा करना है। सिर्फ ख्वातीन के लिए क्लास रहेगी और जेंट्स के लिए मेरी अलग से क्लास रहेगी। और इसके बाद इस हफ्ते में आपको जो अहम काम करना है, एक तो अकीदे को पूरा चेक करना है और दूसरा रिश्तेदारों को से ताल्लुक को फिर से बना लेना है। रिश्तेदारों के ताल्लुक से इंशाअल्लाह ताला अगले हफ्ते मैं बात करूंगा। अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत जो कुछ भी हमने पढ़ा, गौर फिक्र किया, अल्लाह रब्बुल इज्जत उसमें हमें मजीद गौर फिक्र करने की तौफीक दे और अमल करने की तौफीक दे। हमें भी ए अल्लाह तू अपने मुत्तकी और परहेजगार लोगों में तू शामिल कर ले। ए अल्लाह, कोई नेकी का काम नहीं कर सकता जब तक तेरी तौफीक ना हो जाए और कोई गुनाह से नहीं बच सकता जब तक तेरी तौफीक ना हो जाए। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। ए अल्लाह, हम सबको अपना मुती और फरमाबरदार बंदा बना ले। आमीन या रब्बुल आलमीन। ए अल्लाह, जब तक जिंदा रख, ईमान के साथ अमल साले करने और इखलास के साथ अमल साले करने की तौफीक रफीक अता फरमा। जब हमारा खात्मा कर तो ईमान के साथ हमारा खात्मा कर। आमीन या रब्बुल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।